देश के प्रमुख उद्योगपति मुकेश अंबानी के बेटे अनंत अंबानी अपनी पत्नी राधिका मर्चेंट और खास मित्रों के साथ हरिद्वार स्थित हर की पौड़ी पहुंचे और यहां पर ब्रह्मकुंड पहुंचकर पूरे विधि विधान के साथ मां गंगा की पूजा अर्चना की। भारत के सबसे अमीर इंसान के बेटे बहू के हरिद्वार पहुंचने के दौरान सुरक्षा के कड़े इंतजाम भी किए गए थे। अनंत अंबानी को अक्सर धार्मिक स्थानों पर देखा जाता है। हाल ही में उन्होंने पैदल यात्रा करके भगवान द्वारकाधीश के दर्शन कर आशीर्वाद लिया था और अपनी पत्नी संग इस बार हरिद्वार पहुंचे। उन्होंने ब्रह्मकुंड पर गंगा मां की आरती और पूजा की। इस दौरान पुजारियों की उपस्थिति में अनंत राधिका ने मां गंगा में दुग्धाभिषेक किया और सभी की कुशलता की कामना की। गंगा घाट पर पूजा अर्चना करने के बाद अनंत अंबानी गंगा सभा के कार्यालय में पहुंचे और यहां पर उन्होंने गंगा सभा के विजिटर बुक में अपना संदेश भी लिखा है। इसमें अनंत अंबानी ने हर की पौड़ी पर व्यवस्थाओं और मां गंगा के बारे में अपनी राय लिखी है। अनंत अंबानी के मुताबिक हर की पौड़ी पर आकर उन्हें बेहद सुखद अनुभूति हुई है। मां गंगा का आशीर्वाद उन पर और उनके परिवार पर बना रहे। उन्होंने हरिद्वार की व्यवस्थाओं और प्रबंधन के लिए गंगा सभा को धन्यवाद दिया है। आज पूरे भारत ही नहीं, विश्व के प्रमुख उद्योगपति के सुपुत्र अनंत अंबानी जी सपत्नी और इष्ट मित्रों के साथ हर की पौड़ी पर आए। मां गंगा का उन्होंने पूजन करा, सपत्नी उन्होंने पूजन करा और मां गंगा से पूरे भारतवर्ष के लिए मां गंगा से प्रार्थना करी कि भारत समृद्धशाली हो, शक्तिशाली हो। ऐसा उन्होंने मां गंगा से प्रार्थना करी है और निश्चित रूप से मां गंगा उन पर कृपा बनाए, उनके परिवार पर कृपा बनाए और उनके माध्यम से हम इस भारत को उन्नति तरक्की के रास्ते पर ले जाएं। और मैं कहूं कि वह देश ही नहीं पूरे विश्व के प्रथम उद्योगपति बने, ऐसी मां गंगा से प्रार्थना है। देखिए, अभी जो भारत का जो वातावरण है, निश्चित रूप से ये सनातनी वातावरण है और जब गंगा भी बहती है तो ऊपर से नीचे आती है, तो जब भारत के इतने बड़े उद्योगपति और इतने शक्तिशाली व्यक्ति भी सनातनी होते हैं और सनातनी पूजा, सनातनी आस्था, सनातनी परंपरा में विश्वास रखते हैं, तो निश्चित रूप से हम सब सनातनियों के लिए प्रेरणा है और इस प्रेरणा से सभी सनातनी हम मजबूती से अपने सनातन धर्म के साथ खड़े होंगे।